काली गोटे अत्यंत दुर्भाग्यजनक घटनाटी घटी क्रेन काली जहाँ भांगिकी जो भाव में घटनाटी घटला से निश्चित अत्यंत दुखद घटना जे 3 जनकर देहांत भी है एवं बाकी जो 2-3 जन आहत होती भर 2 जन हस्पिटाल थे से कम्प्लीटली स्टेबल थे जदिव तेज घटनाटी सामग्रिक भाव में अत्यंत एक दुर्भाग्यजनक स्थिति ये एक दुर्घटना कौन पाई है केमिति हैला एवं से किए दायी से भलिया एक इन्वेस्टिगेशन प्रक्रिया करने को गतकाली सेठू फेरिबा परे उभय हॉस्पिटल जाइथिली से स्पॉट बाटे देकी भी फेरिली मते कोटना कोटी लागेला ए दुर्घटनाटी जो हेची ये दुर्घटना निश्चित भाव में कौन सी मते गोटे असुविधा कारण हेची जोटा कि कोटना कोटी टिके हमर त्रुटि से जो माने एग्जीक्यूशन करुवा एजेंसी मानकर हो कि सेठी जो उपस्थित इंजीनियर माने जो माने कंसल्टेंट इंजीनियर्स थिले से मानकर हो कौन ना कौन जगार गोटे दोष त्रुटि किसी अच्छी बोली एभलिया एक दुर्घटना घटी एवं विभाग तरफ आमे भी निश्चित भाव में एक कथा को आगू को लेकिन चलू जे एभली कौन दुर्घटना आगू को न हो से भलिया तत्पर नास्ती चेष्टा करने को विभाग समस्त अधिकारी को कहुई एवं गतकाली मु फेरिबा परे मु से बाबद रे नोट देइछि विभागीय प्रमुख शासन सचिव को एवं आज से कमिटी गोटे तैयारी होती जो थे कि आमर ईआईसी कम स्पेशल सेक्रेटरी तार अध्यक्ष रहिबे एवं चीफ इंजीनियर रोड्स एवं एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड रु कटकर एडीएम जनरल ये 3 जणिया एक कमिटी फॉर्मेशन होती जो माने कि ये बाबदर सत्यासत्य तार कौन होती पुंखानुपुंख तदंत करी टेक्निकल तदंत गोटे करी से माने 15 दिन भितर रिपोर्ट देवे जहाँ फल पुणी एक्शन टेकन जो कार्यक्रम ता परवर्ती पर्यायर आम नहीं करूँ एवं निश्चित भाव में गोटे आश्वासनर कथा जे मुख्यमंत्री जदिव बॉम्बे रे अछंती गोटे गुरुत्वपूर्ण मीटिंग चली से मुझे जो अवगत करेली घटना सांगे सांगे से घोषणा कले जे जो मृतकंकर आत्मीय मान को 5 लाख टंका सहायता राशि दवापाई एवं जो माने अच्छी आहत अच्छा जहाँ खर्च लगे चिकित्सा से कथा भी सरकार पूरापूरी भाव में बहन करेंगे एक कथार निष्पत्ति होती एवं वर्तमान मुख्य घटनाटी हूँ जे ए घटना आउ जमी घटना कौटी नहब से कौन प्रिकसन नि पारिबो एवं कौन सतर्कता अवलंबन करा जीवो से बाबद रे थरे रिपोर्ट आसिला परे तार स्पष्टता एवं तार विभिन्न दिग को पर्यालोचना करा जीवो एवं से कथा को गुरुत्वर सहित निया जीवो।